students, today we are going to practice some more words which have O. So our first word is COT, cot. OX, ox. LOT, lot. POT, pot. NOT, not. DOT, dot. HOP, hop. TOP, top. HOT, hot. ROD, rot. TOY, toy. GOT, got. इस तरीके से हमने कुछ वर्ड्स को लिखा है जिनमें ओ का यूज़ करते हैं एंड हाउ वी आर गोइंग टू स्पीक दीज वर्ड्स. क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए. राइट वन मोर सिमिलर साउंड वर्ड्स, यानी कि कुछ हमें वर्ड्स दिए हुए हैं, इन्हीं की सेम साउंड वाले हमको और भी वर्ड्स लिखने हैं, वन ओनली. सो NOT नॉट के लिए हमने लिखा है सिमिलर साउंड का HOT हॉट. DOG डॉग. FOG फॉग. BOX बॉक्स. OX ऑक्स, यानी कि जो बोलने में एक जैसे लग रहे हैं, तो ये दोनों ही शब्द एक दूसरे के सिमिलर साउंड वाले शब्द हैं. ओके.